In this video, we are going to discuss PT1 Class 10th Mathematics paper. This paper is conducted in KVS 2 second shift. So let us start the video and find out what's problem that are asked in this paper and how we can write the solution of such problems. The first problem is, what is the HCF of 81 and 237? First, we write the factor of 81 and 237. The factor of 81 is 3 to the power 4. And the factor of 237 is 3 into 79. And you know that the HCF is all the numbers which are common in both with their minimum power. The number 3 is common in both with minimum power 1. That's why the HCF of these two numbers is 3. So option second is the correct answer. Question number 2. If one of the 0 of quadratic polynomial this is 3, then the value of k is. In this, 3 is the solution of this equation, means when we put the value of x as 3, then this equation is completely satisfied and we get the answer as 0. So we first write the value of x as 3. The equation is 2x square plus x plus k. So we can write 3 square plus 3 plus k equal to 0. This is become 9 to 18 plus 3 plus k equal to 0. K equal to minus 21. So the answer is minus 21. So fourth option is the correct answer. Question number 3. If one of the 0 of the quadratic polynomial Px is reciprocal of the other. When one 0 is reciprocal of the other, then you can write first 0 as alpha and the second 0 beta as 1 by alpha. So the product of the alpha into beta equal to alpha into 1 by alpha means 1. And from the relation of the alpha into beta with the coefficient, you may write that alpha into beta equal to c by a. Alpha into beta equal to 1. So you can write 1 equal to c means k divided by a means 1. So k equal to 1. Your answer is fourth option. Question number 4. The 10th term from the end of the 80 this. You may write the 10th term from the last. And when you write the answer from the last, or iske liye aapko idhar se idhar, matlab right se left ki taraf move karna hoga. So 254 is the first term. And the difference of the AP is 5 when you move forward. So when you move backward, the difference D equal to minus 5. Then A10 equal to A plus 9D. The value of A is 254 plus 9 into D minus 5. 254 minus 45. And your answer is 209. So second option is the correct option. Question number 5. The discriminant of the quadratic equation this is. Discriminant D equal to D square minus 4AC. Means you may find out the value of B square minus 4AC. The B in this equation is plus 2. So you can write the square of 2 minus 4 into the value of A is 3 and value of C is minus 1. This one is become 4 and after multiplying this you get 12 and after adding these two the result is 16. So the option number 3 is the correct. Question number 6. For what value of x for which this, this and this are in AP? Jab kisi bhi teen number ko aap AP mein likhoge to yahan ka difference aur yahan ka difference same hona chahiye. So the difference of A2 and A is written as x plus 10 minus 2x and the difference of A3 and A2 are 3x plus 2 minus x plus 10. After solving x plus 10 minus 2x equal to 3x plus 2 minus x minus 10, you get minus x plus 10 equal to 2x minus 8. So 3x equal to 18 or x equal to 6. So the answer is 6. So second option is the correct option. Question number 7. If a pair of line or equation in two variable is consistent. Consistent means dependent. Aur jab do equation ek dusre pe depend karenge,
सो दे हैव द कॉमन जीरोस। तो आपको यहाँ पे फाइंड करना है कि वो कौन कौन सी कंडीशन होगी जहां पे आपको कॉमन जीरोस मिलता है। तो कॉमन जीरोस दो कंडीशन में मिलता है, जब लाइन इंटरसेक्टिंग टाइप का होगा वहां पे एक सोल्यूशन दोनों के कॉमन होते हैं, या फिर ये को इंसिडेंट होगा जहां पे सारे सोल्यूशन कॉमन होते हैं। दैट्स व्हाई द ऑप्शन फोर इज द करेक्ट। क्वेश्चन नंबर एट, द मिडल टर्म ऑफ द फॉलोइंग एपी। सो इन दिस एपी वी फर्स्ट फाइंड आउट द टोटल नंबर ऑफ टर्म्स। तो यहाँ पे ए इक्वल टू माइनस सिक्स है, डी इक्वल टू निकालोगे तो आपको ए टू माइनस ए करना पड़ेगा, तो माइनस टू और प्लस सिक्स करोगे तो ये फोर आएगा, मतलब डी यहाँ पे फोर यूज करना है। एंड ए एन इज 58, ए इज माइनस सिक्स प्लस एन माइनस वन इंटू फोर, ये सिक्स इधर आ जाएगा तो हो जाएगा 64, इसको फोर से डिवाइड कर देंगे तो हो जाएगा 16, और 16 प्लस वन करोगे तो एन आएगा, मतलब एन यहाँ पे 17 है। एंड वेन एन इक्वल टू 17 देन द मिडल मोस्ट टर्म इज 9। नाइन्थ टर्म यहाँ पे मिडल मोस्ट टर्म है जिसकी वैल्यू बतानी है, मीन्स यहाँ पे हम लोग फाइंड करेंगे ए नाइन। चलो ए नाइन लिख दो, ए नाइन इक्वल टू होगा ए प्लस 80, ए की वैल्यू आपका यहाँ पे है माइनस सिक्स प्लस 8 इंटू डी इक्वल टू 4, तो माइनस सिक्स प्लस 32 करोगे तो आंसर आ जाएगा 26। सो द करेक्ट ऑप्शन इज डी, मीन्स 26। इन क्वेश्चन नंबर 9, गिवन दैट एलसीएम ऑफ 96 एंड 404 इज 4, देन फाइंड द एलसीएम ऑफ दीज टू। जब आपके पास दो नंबर होते हैं और उनका एलसीएम और एचसीएफ आपको रिलेट करना होता है, तो एक रिलेशन है प्रोडक्ट ऑफ दीज टू नंबर, मींस 96 मल्टीप्लाई 404 इक्वल टू एचसीएफ, मींस 4 मल्टीप्लाई एलसीएम। इसी रिलेशन को हम लोग यूज करेंगे। तो जब यहां से एलसीएम आप निकालोगे तो 4 को इससे कैंसिल कर देंगे 101, अब 101 को 96 से मल्टीप्लाई करोगे तो 96 आंसर आएगा, इसलिए इसका एलसीएम हो जाएगा 9696। इफ एल्फा एंड बीटा आर जीरोस ऑफ द पॉलीनोमियल दिस, देन फाइंड द वैल्यू ऑफ एल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर। तो अगर हम लोग एल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर यूज करें तो आप इसको लिख सकते हो एल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर प्लस 2 एल्फा बीटा। अब एल्फा प्लस बीटा और एल्फा इंटू बीटा की वैल्यू आपको इस इक्वेशन से मिल जाएगा। एल्फा प्लस बीटा इक्वल टू होता है माइनस बी बाई ए, ये माइनस बी की वैल्यू आ जाएगी 5, ए की वैल्यू 1, मीन्स ये 5 है, और एल्फा इंटू बीटा इक्वल टू होता है सी बाई ए, सी की वैल्यू है 4, इसलिए ये 4 होगा। ये दोनों वैल्यू हम यहाँ पे यूज करेंगे, तो इसकी जगह 5 इसका होल स्क्वायर है, होल स्क्वायर करेंगे एल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर प्लस 2 मल्टीप्लाई द वैल्यू ऑफ एल्फा इंटू बीटा इक्वल टू 4, देन यू कैन राइट 4। सो द आंसर ऑफ 5 स्क्वायर इज 25 एंड दिस 8 is subtracted from 25 and you get alpha square plus beta square and the result is 17. So the answer is 17. Question number 11 में दो linear equation दिए गए हैं और आपको value बताना है 5y minus 2x. So first equation is 2x plus y equal to 23 and the second one is 4x minus y equal to 19. जब दोनों को आप add करोगे तो y cancel होगा, 6x equal to आ जाएगा 42. Then the x equal to 7. अभी x की वैल्यू किसी इक्वेशन में यूज करके हम y निकाल सकते हैं, तो हम फर्स्ट इक्वेशन से निकाल रहे हैं y equal to 23 minus 2x means 23 minus 2 into 7, 23 minus 14 means 9. अभी x y की वैल्यू हम इस इक्वेशन में यूज करेंगे, तो 5 multiply 9 minus 2 multiply 7, this one is the result, 45 minus 14. And after solving this, you get 31. So the answer of 11th problem is 31. Question number 12. Which term of the AP this will be 130 more than its 31st term? Is AP ke 31st term se 130 more kar dein, to wo kaun sa term hoga? You first find out A 31st. A 31 equal to hoga A plus 30D. A ki value yahan pe 5 hai. और डी की वैल्यू यहाँ पे 10 है, तो आंसर आपको मिल जाएगा 305। अब इसमें 130 आपको और बढ़ा देना है, तो जो न्यू आपके पास ए एन आएगा वो हो जाएगा 305 प्लस 130 मीन्स 435। अब इसके लिए आपको कैलकुलेट करना है एन की वैल्यू,
So the formula of a n is a plus n minus 1 into t. The value of a n is 435 equal to the a is 5 plus n minus 1 into t is 10. तो 5 इधर आएगा तो ये सब्ट्रैक्ट हो जाएगा 430, इसको 10 से डिवाइड कर देंगे और प्लस 1 कर देंगे तो ये n मिल जाएगा. सो द n इज 44th टर्म, इसका 44th टर्म आपका इसके 31st टर्म से 130 ज्यादा होगा. क्वेश्चन नंबर 13, द सम ऑफ टू नंबर इज 18 एंड द सम ऑफ देयर रेसिप्रोकल इज 1/4, फाइंड द नंबर. यहाँ पे दो नंबर हैं जिनका सम 18 बोला हुआ है. एक नंबर हम ले लेते हैं x, एक नंबर y, दोनों का प्लस हो गया 18 और दोनों के रेसिप्रोकल का सम बोल रहा है 1/4 है, तो 1/x plus 1/y equal to हो गया 1/4. अगर इसका एलसीएम लेके सॉल्व करेंगे तो ऊपर हो जाएगा x plus y, नीचे x into y equal to 1/4. अब यहाँ से x plus y की वैल्यू हम 18 यूज कर सकते हैं फर्स्ट इक्वेशन से, तो 18 by x y equal to 1/4 means x y equal to हो जाएगा 72. अब आप यहाँ पे सब्सिट्यूट कर दो या तो x की वैल्यू y के टर्म में या फिर y की वैल्यू x के टर्म में. यहाँ से अगर आपको x लिखना होगा तो आप लिखोगे 18 minus y, ये वैल्यू हम इस वाले इक्वेशन में यूज कर लेते हैं. तो आप यहाँ पे लिखोगे x की वैल्यू 18 minus y means 18 minus y multiply y equal to 72. ये हो जाएगा 18y minus y square equal to 72, means equation बनेगा y square minus 18y plus 72 equal to 0. अब इसके यहाँ पे 72 के दो फैक्टर बनेंगे 12 और 6. आप लिखोगे y square minus 12y minus 6y plus 72. यहाँ से y common किया तो y minus 12, यहाँ से 6 common किया y minus 12, तो y minus 12 और y minus 6 दो रिजल्ट आ गए, means y equal to 12 and y equal to 6. अब यहाँ पे दो नंबर का जो सम है वो 18 है, तो अगर y को आप 12 यूज करोगे तो x यहाँ से आ जाएगा 6, और जब y को 6 यूज करोगे तो x आ जाएगा 12. तो आंसर या तो 12 और 6 लिखो या फिर 6 और 12 लिखो, दोनों सही हो जाएगा, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा 12 एंड 6. क्वेश्चन नंबर 14, फाइंड द जीरोस ऑफ द क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल एंड वेरीफाई द रिलेशनशिप बिटवीन जीरोस एंड द कोफिशिएंट. तो आपका इक्वेशन है 6x square minus x minus 2, इन दोनों का प्रोडक्ट होगा 12, 12 का दो फैक्टर करना है जिससे minus 1 आना चाहिए, तो लिखेंगे minus 4 और plus 3, तो 6x square plus 3x minus 4x minus 2, यहाँ से 3x common किया, तो ये हो जाएगा 2x plus 1, यहाँ से minus 2 common किया, 2x plus 1. तो 2x plus 1 एक फैक्टर हो गया जहां से x equal to आएगा minus 1/2, और 3x minus 2 दूसरा फैक्टर होगा जहां से x आएगा 2/3. इसमें से एक अल्फा होगा और एक बीटा, इसी के रिलेशन को आपको वेरीफाई करना है कोफिशिएंट से. तो अगर यहां से अल्फा प्लस बीटा लिखोगे तो ये माइनस बी बाई ए के बराबर आना चाहिए, अल्फा इज माइनस हाफ, बीटा इज 2/3, और इसको जब आप सॉल्व करोगे तो आंसर आ जाएगा 1/6, और इधर माइनस बी की वैल्यू आप लिखोगे इक्वेशन से तो वो 1 आएगा, और ए की वैल्यू 6 है ये 1/6 आएगा, यानी वेरीफाई हो गया है. सेम ऐसे अल्फा इंटू बीटा वेरीफाई करेंगे तो अल्फा इंटू बीटा इक्वल टू सी बाई ए होता है. यहाँ पे माइनस 1/2 और 2/3 को आप मल्टीप्लाई करोगे ये माइनस 1/3 आएगा. इधर सी की वैल्यू आप इक्वेशन से लिखोगे माइनस 2 एंड ए इज 6, और इसको सॉल्व करोगे तो ये भी आपको माइनस 1/3 मिल जाएगा, इसलिए ये वेरीफाई हो चुका है. अगला प्रॉब्लम है प्रूफ दैट रूट 5 इज अ इरेशनल नंबर. ये रूट 5 इरेशनल लिखने सबको आता है, स्टेटमेंट बेस्ड प्रॉब्लम है, इसको हम यहाँ पे स्किप करेंगे, हम लोग चलते हैं केस स्टडी पे. तो यहाँ पे एक एजुकेशनल सेमिनार का डिस्कशन है जिसमें कुछ पार्टिसिपेंट्स हिंदी इंग्लिश और मैथमेटिक्स के रिस्पेक्टिवली 60, 84 और 108 हैं. इसी के बेस पे आपको यहाँ पे कुछ आंसर्स देने हैं. तो क्वेश्चन नंबर 1 है कि इन ईच रूम द सेम नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट आर टू बी सीटेड एंड ऑल ऑफ देम बीइंग इन सेम सब्जेक्ट हेंस मैक्सिमम नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट दैट कैन बी एकोमोडेट. अब यहाँ पे तीन अलग अलग सब्जेक्ट के जो पार्टिसिपेंट्स हैं, अगर उन तीनों सब्जेक्ट के कुछ स्टूडेंट को एक साथ एक जगह रखा जाएगा तो कह रहा है कि कितने मैक्सिमम नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट्स एक रूम के अंदर आएंगे. आपको इसका निकालना होगा एलसीएफ. तो तीन नंबर आपके पास हैं 60, इसका फैक्टराइजेशन करोगे तो आएगा 2 के पावर 2,
इंटू थ्री इंटू फाइव, दूसरा नंबर है 84, फैक्टराइजेशन करोगे तो आएगा 2 पावर 2 इंटू थ्री इंटू सेवन, एंड द थर्ड नंबर इज 108 एंड द फैक्टराइजेशन ऑफ दिस वन इज 2 टू द पावर 2 एंड 3 टू द पावर 3। इनका जब एस सी एफ निकालोगे तो एस सी एफ वो नंबर होता है जो तीनों में कॉमन होगा विद देयर मिनिमम पावर, एंड द कॉमन नंबर इज 2 विद मिनिमम पावर 2 एंड द 3 विद मिनिमम पावर 1। सो द आंसर इज 4 मल्टीप्लाई 3 मीन्स 12, यानी एक रूम के अंदर कुल पार्टिसिपेंट 12 आएंगे, ये पहले का आंसर। दूसरा कह रहा है व्हाट इज द मिनिमम नंबर ऑफ रूम्स रिक्वायर्ड ड्यूरिंग द इवेंट, इवेंट के टाइम पे कितने कुल रूम मिनिमम रिक्वायर होंगे। तो इसको निकालने के लिए अब आपके पास पार्टिसिपेंट कितने हैं उसको लिख लो और एक रूम में कितने पार्टिसिपेंट आ रहे हैं उससे डिवाइड कर लो। तो टोटल पार्टिसिपेंट्स आर 60 प्लस 84 प्लस 108 एंड द नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट इन वन रूम इज 12, यही आंसर इसका हो जाएगा। जब इसका सम करोगे तो आपको मिल जाएगा 252 डिवाइडेड बाई 12, करोगे तो आपको आंसर मिल जाएगा 21, इसलिए मिनिमम 21 रूम आपको चाहिए। थर्ड प्रॉब्लम, द एलसीएम ऑफ 60, 84 एंड 108 इज, इसको हम यही फैक्टराइजेशन से ही सॉल्व कर लेंगे। एलसीएम का मतलब होता है कि जो भी फैक्टर्स यहाँ पे आएंगे वो सारे फैक्टर्स आपको लिखने होते हैं विद देयर मैक्सिमम पावर। यहाँ फैक्टर में 2 आया हुआ है, 3 आया हुआ है, 5 और 7, जिसमें 2 का मैक्सिमम पावर है 2, 3 का मैक्सिमम पावर है 3, 5 और 7 का मैक्सिमम पावर 1 है। तो इसको सॉल्व करोगे तो आएगा 4, ये आ जाएगा 27, ये 5 इंटू 7, इसका जब मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपको रिजल्ट मिल जाएगा 3780, इसलिए इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। फोर्थ प्रॉब्लम है द प्रोडक्ट ऑफ एलसीएफ एंड एलसीएम ऑफ दिस, अब यहाँ पे इसका एलसीएम आया है 3780 और एलसीएफ आया है 12, इन दोनों का प्रोडक्ट कर देंगे तो मल्टीप्लाई करने पे इसका रिजल्ट मिल जाएगा 45360। तो 45360 देख लो ऑप्शन कहाँ पे है, ये डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट केस स्टडी है जहां पे ये क्वाड्रेटिक फॉर्मूला से कुछ दिया गया है। तो कह रहा है कि इन द स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल ए बी एंड सी आर, एक साथ लिख दिया है सी सी आर, तो कोई भी क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल होगा तो वहां पे जो डिग्री है एक्स की वो 2 होनी चाहिए, मतलब इसके साथ जो भी यहाँ पे कोफिशियंट लिखा जाएगा उसकी वैल्यू कभी भी 0 नहीं होना चाहिए, अदरवाइज यहाँ पे डिग्री 2 नहीं आएगा, फिर उसको क्वाड्रेटिक हम लोग बोलेंगे नहीं। तो ए हमेशा यहाँ पे नॉन जीरो रियल नंबर होना चाहिए, बाकी बी सी को आप कुछ भी ले लो, इसलिए ऑप्शन हो जाएगा सी। इफ द रूट ऑफ द क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल आर इक्वल, जब रूट इक्वल होता है तो डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू 0 होती है, इसलिए इसका आंसर होगा डी इक्वल टू 0, ऑप्शन है डी, इसलिए डी सही हो जाएगा। थर्ड है इफ एल्फा एंड 1 बाय एल्फा आर जीरोस ऑफ द क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल, अब दो जीरोस हैं एल्फा जिसकी वैल्यू एल्फा है और बीटा जिसकी वैल्यू 1 बाय एल्फा है, एल्फा इंटू बीटा इक्वल टू आपको पता है सी बाय ए होता है, एल्फा की वैल्यू एल्फा बीटा की वैल्यू 1 बाय एल्फा डालोगे तो कैंसिल होके 1 आ जाएगा, मीन सी बाय ए इक्वल टू 1 आपको यूज करना है, सी की वैल्यू है के, ए की वैल्यू है 2 इक्वल टू 1, तो के इक्वल टू आपको मिल जाएगा 2, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट द ग्राफ ऑफ एक्स स्क्वायर माइनस 1, अब ये एक्स स्क्वायर माइनस 1 का मतलब ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है और क्वाड्रेटिक इक्वेशन का मतलब हो गया इसके 2 जीरोस होंगे, और किसी भी इक्वेशन के जितने जीरोस होते हैं वो एक्स एक्सिस को उतने ही पॉइंट पे या तो कट करेगा या फिर टच करेगा। तो इंटरसेक्ट एक्स एक्सिस एट 2 डिस्टिंक्ट पॉइंट, ये सही हो जाएगा। टचेस एक्स एक्सिस एट अ पॉइंट, एक पॉइंट पे टच नहीं करेगा, नाइदर टच नॉर इंटरसेक्ट हो नहीं सकता, आइदर टच आर इंटरसेक्ट एट एक्स एक्सिस, वो टच भी कर सकता है और इंटरसेक्ट भी कर सकता है, इसलिए ये भी नहीं चलेगा, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो केस स्टडी थर्ड में यहाँ पे कुछ फेयर का और डिस्टेंस का रिलेशन दिया गया है, जहाँ पे ये दो अलग अलग कंडीशंस दी गई हैं सिटी वन और टू के लिए, इसके बेस पे आपको ये आंसर लिखना है। तो सिटी ए में यहाँ पे कह रहा है कि 10 किलोमीटर डिस्टेंस के लिए 75 पे करना है, 15 के लिए 110, सिटी टू में 8 किलोमीटर के लिए 91 पे करना है, 14 किलोमीटर के लिए 145, इसी बेस पे आपको आंसर देना है। तो पहले दो प्रॉब्लम सिचुएशन वन पे बेस्ड है, जिसमें पहला कह रहा है कि अगर फिक्स्ड चार्ज को आप एक्स ले लेते हो एंड द चार्ज पर किलोमीटर इज वाई रुपीज, ये यहाँ पे यूनिट गड़बड़ लगा हुआ है, वाई रुपीज, तो आपको इक्वेशन बताना है। तो फिक्स चार्ज एक्स हो गया और अगर वाई आप रुपीज पे करोगे पर किलोमीटर के हिसाब से,
तो 10 किलोमीटर के लिए आपको पे करना होगा 10y और 15 किलोमीटर के लिए आपको पे करना होगा 5y। इसके साथ एक्स यूज करके 75 आना चाहिए, इसके साथ फिक्स प्राइस को ऐड करके 110 आना चाहिए। ये आपको जो इक्वेशन है ये दिख रहा होगा सेकेंड वाले ऑप्शन में, इसलिए इसका सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। सेकेंड प्रॉब्लम है, पर्सन ट्रेवल्स अ डिस्टेंस ऑफ 50 किलोमीटर, द अमाउंट ही हैज टू पे। तो इसके लिए सबसे पहले फिक्स चार्ज एंड चार्ज पर किलोमीटर निकालना पड़ेगा। तो फर्स्ट इक्वेशन आपका है एक्स प्लस 10 वाई इक्वल टू 75 एंड द सेकेंड वन इज एक्स प्लस 15 वाई इक्वल टू 110। आफ्टर सब्ट्रैक्टिंग द इक्वेशन ऑफ टू विथ वन यू गेट माइनस 5 वाई इक्वल टू माइनस 35 एंड आफ्टर सॉल्विंग दिस यू गेट वाई एज 7, मीन्स द चार्ज पर किलोमीटर इज रुपीज 7 एंड आफ्टर यूजिंग द इक्वेशन वन यू गेट एक्स एज 5, मीन्स फिक्स प्राइस यहाँ पे 5 रुपए है। अब इन दोनों को यूज करेंगे और हमको निकालना है 50 किलोमीटर के लिए अमाउंट कितना पे करना होगा। इक्वेशन हमारा बन जाएगा फिक्स चार्ज प्लस चार्ज पर किलोमीटर हो जाएगा 7 रुपीज के हिसाब से। आप पहले 50 वाई लिखोगे इक्वल टू, यही बताना आपको, तो एक्स की वैल्यू 5 है, 50 इंटू वाई की वैल्यू 7 है, ये हो जाएगा 5 प्लस 350 और आंसर आ जाएगा 355 रुपीज। तो उसको 355 रुपीज पे करना होगा। अब ऑप्शन चेक कर लो, ये सी ऑप्शन सही हो जाएगा 355। अब यहाँ पे दो आगे के प्रॉब्लम सिचुएशन टू पे दिए गए हैं जिसमें कह रहे हैं व्हाट विल अ पर्सन हैव टू पे फॉर ट्रेवलिंग अ डिस्टेंस ऑफ 30 किलोमीटर। तो पहले आपको सेकेंड सिचुएशन से भी फिक्स चार्ज और चार्ज पर किलोमीटर निकालना पड़ेगा। चलिए उसको देखते हैं। तो यहाँ पे जब 8 किलोमीटर हो जाता है तो उसको 91 पे करना है। तो यहाँ से इक्वेशन बन जाएगा फिक्स चार्ज प्लस 8y के हिसाब से 91, दूसरा फिक्स चार्ज और 14 किलोमीटर वो जा रहा है तो उसको पे करना पड़ रहा है रुपीज 145। अब इन दोनों इक्वेशन को हम लोग यूज करेंगे तो x प्लस 14y इक्वल टू 145, सब्ट्रैक्ट कर दिया इसको x कैंसिल होगा, माइनस 6y इक्वल टू यहाँ से आ जाएगा माइनस 54 और y इक्वल टू यहाँ से आ जाएगा 9। तो यहाँ पे जो चार्ज पर किलोमीटर है वो रुपीज 9। अब इसको फर्स्ट इक्वेशन में यूज करेंगे और x निकालेंगे तो x इक्वल टू 91 माइनस 8y है, तो 91 माइनस 8 इंटू 9, तो 91 माइनस 72 कर देंगे, इसका आंसर हो जाएगा 19 रुपीज, मतलब इसका जो फिक्स चार्ज है वो 19 रुपीज। अब इनको जाना है कुल 30 किलोमीटर, तो 30 किलोमीटर के लिए रिलेशन लिखोगे एक्स प्लस 30y और यही वैल्यू आपको बतानी होगी, तो जाएगा 19 प्लस 30 इंटू 9, तो जाएगा 19 प्लस 270, सॉल्व करने पे आ जाएगा 289 रुपीज, तो इसका आंसर 289 होना चाहिए। तो 289 आपको सेकेंड ऑप्शन दिख रहा है इसलिए इसका बी सही कर देंगे। फोर्थ में द ग्राफ ऑफ लाइंस रिप्रेजेंटिंग द कंडीशंस इन सिचुएशन टू को जो रिप्रेजेंट कर रहा होगा। अब यहाँ सिचुएशन टू में जो दो इक्वेशन हमने बनाए थे वो यहाँ पे किसी को सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, बस एक इक्वेशन इसको सेटिस्फाई कर रहा है लेकिन दूसरा इसको भी सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। और उससे बड़ी प्रॉब्लम यहाँ पे ये यह है कि जो दो इक्वेशन आपके हैं वो इंटरसेक्टिंग टाइप के हैं इसलिए पैरेलल ये आ नहीं सकता। बाकी यहाँ पे जो भी वैल्यूज दी गई हैं उसको सेटिस्फाई नहीं कर रहा है इसलिए मुझे ग्राफ में कुछ प्रॉब्लम लग रहा है या फिर इसकी वैल्यू क्लियर नहीं है इसलिए ये क्लियर नहीं हो पा रहा है, तो इसलिए इसका आंसर अभी हम कंफर्म नहीं कर पाएंगे। केस स्टडी 4 है, यहाँ पे दो कैंडिडेट हैं, एक राज और एक अजय। बोथ द फैमिलीज डिसाइडेड टू गो टू रानीखेत बाय देयर ओन कार। राज कार ट्रेवल्स स्पीड एक्स और इसका 5 किलोमीटर और फास्टर चल रहा है, मतलब एक्स प्लस 5 ये स्पीड हो गया और ये 4 घंटे ज़्यादा लेगा क्योंकि इसकी स्पीड कम है और दोनों को जर्नी कंप्लीट करनी है 400 किलोमीटर की। तो इसी पे बेस्ड आपको 4 आंसर देने हैं। पहला, व्हाट विल बी द डिस्टेंस कवर्ड बाई अजय कार इन 2 आवर्स। अभी अजय हैं, इनका ये जो स्पीड है, स्पीड क्या होता है, किलोमीटर पर आवर, मतलब 1 घंटे में ये इतना किलोमीटर जा रहा है तो 2 घंटे में कितना किलोमीटर हो जाएगा, मल्टीप्लाई 2 कर देंगे, यानी पहला ऑप्शन सही हो जाएगा इसका। दूसरा है, विच ऑफ द फॉलोइंग पार्टी की इक्वेशन डिस्क्राइब द स्पीड ऑफ द राज का। अब यहाँ पे दोनों का स्पीड पता है और डिस्टेंस पता है, तो यहाँ से अगर इसका टाइम लिखना होगा ये हो जाएगा 400 बाई एक्स और इसका टाइम हो जाएगा 400 बाई एक्स प्लस 5। अब ये 4 घंटे एक्स्ट्रा ले रहा है मतलब ये वैल्यू आपकी हो गई बड़ी, इसमें से हम इसको माइनस करेंगे
400 बाई एक्स माइनस 400 बाई एक्स प्लस 5 करने पे आपको आंसर 4 मिलना चाहिए। यहाँ पे 400 को कॉमन कर देते हैं और लिखोगे 1 बाई एक्स माइनस 1 बाई एक्स प्लस 5 इक्वल टू 4। एलसीएम हो जाएगा एक्स एक्स प्लस 5 और ये हो जाएगा एक्स प्लस 5 माइनस एक्स इक्वल टू 4। यहाँ बाहर 400 है जिससे कैंसिल होके 100 बचेगा, ये भी एक्स कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस 5x इक्वल टू 500, या फिर एक्स स्क्वायर प्लस 5x माइनस 500 इक्वल टू 0, यही इक्वेशन होगा जिससे आप एक्स की वैल्यू बता सकते हो। इसको चेक कर लो कहाँ है, इस तरफ तो दिख नहीं रहा है, चलते हैं नेक्स्ट पेज पे। एक्स स्क्वायर प्लस 5x माइनस 500 ये सी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो तीसरा कह रहा है व्हाट इज द स्पीड ऑफ राज कार, तो यहाँ पे अब इक्वेशन जो दिया गया है उसी को यूज कर लो। एक्स स्क्वायर प्लस 5x माइनस 500 इक्वल टू 0 है, इसका दो फैक्टर बनाओ जिसको सॉल्व करने पे 5 आना चाहिए, तो 25 और 20 इक्वेशन में हम यूज कर लेंगे। तो एक्स स्क्वायर प्लस 25x माइनस 20x माइनस 500, यहाँ से x कॉमन किया, यहाँ से 20 कॉमन किया, तो एक x की वैल्यू आएगी माइनस 25 और एक x की वैल्यू आ जाएगी 20। तो माइनस स्पीड हम यूज नहीं करते इसलिए स्पीड लिखेंगे 20 किलोमीटर पर आवर, ये पहला वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। फिर कह रहा है हाउ मच टाइम टुक अजय टू ट्रेवल 400 किलोमीटर। अब ये जो स्पीड है ये राज की है, जो अजय की स्पीड है वो इससे 5 किलोमीटर पर आवर ज्यादा है, यानी उसका होगा 25 किलोमीटर पर आवर। जो टाइम लगेगा वो होगा डिस्टेंस बाय स्पीड, डिस्टेंस है 400, स्पीड है 25, इसको सॉल्व करोगे तो आएगा 16 आवर्स, इसलिए यहाँ पे इनका टाइम हो जाएगा 16 आवर्स। यहाँ पे ऑप्शन नहीं दिया था, ऑप्शन बनाया गया है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा डी। तो चलिए ये पूरा पेपर था PET 1 का, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे किसी और प्रॉब्लम्स या पेपर के साथ। थैंक यू।